साथियों सबसे पहले इसकी आवाज़ सुनेंगे और उसके फॉल्ट को समझेंगे, इसमें खराबी क्या है। ये चलाता हूँ मैं, आप ध्यान से सुनेंगे जरा। अंग्रेजी वीड देख लिया आपने। इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे ही हम इसकी बेस खोलते हैं आवाज़ आती है जाती है, आती है जाती है, इस प्रकार से प्रॉब्लम हो रही है। ये देखिए सुनिए, मैं आवाज़ बढ़ा रहा हूँ इसकी, देखिए देख रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं आपका YouTube चैनल OPL इलेक्ट्रॉनिक्स। तो साथियों सबसे पहले मैं इस सेट के बारे में कुछ चीज़ें बता दूं। ये है दोस्तों FND कंपनी का F550X। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों एक ड्राइवर भाई है जो कि इसको FND के सेट बहुत पसंद है। उसकी वैन चलती हैं और उसने अपने वैनों में सभी में यही सेट लगा रखे हैं, जबकि ये AC से चलता है। जबकि ये सेट अपनी वैन के अंदर उन्होंने एक इन्वर्टर लगाया हुआ 300 वाट का, जिसको DC को 12 वोल्ट से 220 वोल्ट AC बना के इसको चलाते हैं। तो उनको ये सेट बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो अब वो चाहते हैं कि इस सेट को मैं रिपेयर कर दूं ताकि फुल वॉल्यूम करने पर भी हमारी आवाज़ बैठे नहीं। तो स्टेप बाय स्टेप इसको खोलते हैं और इसको रिपेयर करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं दोस्तों, इसमें 8 पेच हैं, लेकिन इसमें 4 पेच ही लगे हुए हैं। इन चारों पेचों को हम खोल लेते हैं। जब फिट करेंगे तो 8 के 8 पेच हम इसके अंदर लगा देंगे। ये सारे पेच अलग किए दोस्तों। अभी देखिए साथियों, ये फॉल्ट क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है। क्योंकि दोस्तों उन्होंने क्या कर रखा है, ये OLX वगैरह से वो सेट खरीदते हैं और ख़राब हो जैसे वो ख़रीद लेते हैं और अपने हिसाब से इसको करवा लेते हैं। उनको FM ब्लूटूथ पेन ड्राइव कुछ नहीं चाहिए होता, सिर्फ वो ऑक्स के माध्यम से चलाते हैं। जैसे कि हमारे इस सेट के अंदर भी इन्होंने बाकी सारा सिस्टम देखिए इसका हटवाया हुआ है, सिर्फ ऑक्स चालू किया हुआ है। ये सब उन्होंने डैमेज किया हुआ है। तो सबसे पहले हम इसको अपने ऑक्स के साथ ही इसको चलाने वाले हैं। ये मैंने एक MP3 प्लेयर ले रखा है, जिसमें कि ऑडियो इनपुट मैं दे देता हूँ इसके अंदर। और ये स्पीकर है, एक लगा लेता हूँ दोस्तों टेस्टिंग के लिए। मैं इस तरह के MP3 प्लेयर से चला रहा हूँ दोस्तों इसको। अब देखिए, जैसे हमने इसको किया ऑन, देखिए, और जैसे ही मैं बेस कम करूँगा ना तो थोड़ा थोड़ा चलने लगता है। तो साथियों इसको जान लेते हैं खराबी क्यों आ रही है। सबसे पहले हम अपनी सप्लाई को चेक करेंगे, हमारी पावर सप्लाई कितना बन रही है। तो पहले मल्टीमीटर लेते हैं और इसको 20 वोल्ट DC की रेंज में सेट कर लेते हैं। ये ले लिया दोस्तों मैंने मल्टीमीटर को रख लिया दोस्तों 20 वोल्ट DC की रेंज में। और सबसे पहले मैं इसकी वोल्टेज नाप लेता हूँ। सेट हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। ये माइनस और ये प्लस प्रोब है, तो नेगेटिव लगा लेता हूँ दोस्तों मैं इसकी। ये सेंटर वाला पॉइंट माइनस है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर सप्लाई आ रही है इस जगह, देखिए। सबसे पहले मैं माइनस लगा लेता हूँ कहीं और, ताकि आपको दिखाने में दिक्कत ना हो। तो ये वाला नेगेटिव वाला प्रोब यहाँ लगा लेता हूँ दोस्तों, ताकि आपको पूरा बोर्ड दिखाई देता रहे। ठीक है, देखिए ये हमारे डायोड लगे हुए हैं, सप्लाई बनी, ये सप्लाई है, ये हमारे डायोड लगे हैं। 2 डायोड यहाँ लगे हैं, 2 डायोड यहाँ लगे हैं। तो एक डायोड पर प्लस और एक डायोड पर माइनस आ रही होगी सप्लाई। देखते हैं पहले कितनी वोल्ट आ रही है दोस्तों। 13.75 वोल्ट यहाँ आ रही है, लगभग 13 वोल्ट। और यहाँ देखते हैं कितनी है, यहाँ पर भी लगभग -13 वोल्ट। यानी हमारी सप्लाई तो प्रॉपर हो रही है। लेकिन अब हम आवाज़ खोलेंगे और फिर इसकी वोल्टेज नापेंगे कितनी वोल्ट आ रही है। मीटर की तरफ ध्यान से देखेंगे दोस्तों। मैं करता हूँ सॉन्ग प्ले। देखिए दोस्तों, वोल्टेज जैसे ही बेस बढ़ती है कम हो जाएगी। ये देखिए कम हो गई 1 वोल्ट, 5 वोल्ट। और ऐसे ही यहाँ तो मतलब साथियों, जैसे ही हमारा सेट पर लोड पड़ता है हमारी वोल्टेज ड्रॉप होने लगती है, कम होने लगती है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है, मुझे ऐसा लग रहा है ये पावर सप्लाई की वजह से प्रॉब्लम है। तो पावर सप्लाई के अंदर इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है दोस्तों, जो हम आउटपुट देख रहे हैं, इनपुट तो ठीक है कोई बात नहीं, आउटपुट देख रहे हैं जो यहाँ 4 कैपेसिटर लगे हुए हैं और इनकी वैल्यू है दोस्तों 1000 UF 25 वोल्ट। तो 4 कैपेसिटर लगे हैं, 2 इंडक्टर कॉइलें लगी हुई हैं यहाँ पे, और ये 4 डायोड लगे हुए हैं, और ये मोसफेट लगा हुआ है, और ये मेन फिल्टर। तो सबसे पहले देखते हैं हमारे मेन फिल्टर AC पर कितनी वोल्ट आ रही है। सबसे पहले देखते हैं अपने मेन फिल्टर AC पर कितनी वोल्ट आ रही है, जो कि DC बन रही है। तो इसलिए मल्टीमीटर रखेंगे इसको नापने के लिए 600 वोल्ट DC की रेंज में। और यहाँ देखते हैं दोस्तों कितनी वोल्ट है, 316 वोल्ट। अब दोस्तों अपनी सॉन्ग को प्ले करते हैं और देखते हैं कितनी वोल्ट रहती है अपनी।
दोस्तों पावर में कोई दिक्कत नहीं है, यानी हमारी मेन एसी से जो डीसी बन रही है प्रॉपर बन रही है। तो अब इस केस में क्या हो सकता है साथियों, अब हम देखेंगे दोस्तों इसमें क्या ख़राब हो सकता है। या तो हमारे ये डायोड कमज़ोर हो सकते हैं, या हमारे ये 4 कैपेसिटर, ये वाले 4 कैपेसिटर, और या ये चारों डायोडों में से कुछ ना कुछ कमज़ोर हो सकता है। तो साथियों अब मैं क्या करता हूँ, एक ही बार में यहाँ पे डायोड लगा के और कैपेसिटर लगा के चेक कर लेता हूँ कि हमारा उसकी वजह से तो कोई फॉल्ट नहीं है। तो सबसे पहले मैं 2 कैपेसिटर और सिंगल डायोड दोनों साइडों पर लगा के देख लेता हूँ। सेट को करेंगे दोस्तों ऑफ। अब देखिए 2 कैपेसिटर ले लिए मैंने 1000 UF के, और 2 डायोड ले लिए हैं, इसका नंबर है SR5100 यानी SR 5100। तो साथियों सबसे पहले ये जो कैपेसिटर है इसको देखेंगे, जैसे कि प्लस माइनस वाला इस साइड है और प्लस वाला उस साइड है, यानी प्लस वाली पॉइंट ये हो गया और माइनस वाला पॉइंट ये, और बीच में हो गया कॉमन। तो सबसे पहले डायोड को लेंगे, इस तरह मोड़ा, दोनों डायोड को इस तरह मोड़ लेंगे दोस्तों, और इसके पॉइंट बना लेंगे हम प्लस और माइनस, यानी जहाँ हमारा कैथोड लगेगा वो वाला पॉइंट रहेगा पॉजिटिव, जहाँ हमारा एनोड लगेगा वो वाला पॉइंट बन जाएगा माइनस का। ये सोल्डरिंग आयरन लिया दोस्तों, सोल्डर इस पर लगाया। अब देखिए दोस्तों ये वाला पॉइंट हमारे कैपेसिटर के प्लस वाले पॉइंट पर जाएगा, यानी प्लस वाली सप्लाई ये है, तो यहाँ इस तरह लगेगा। देखिए दोस्तों ध्यान से देख लेंगे दोस्तों, बस लगाने में कोई दिक्कत नहीं हो जाए आपको, इसलिए दोस्तों आपको बताया जा रहा है ताकि आप समझें और सीखें। नहीं तो स्किप कर करके वीडियो आप देखेंगे ना तो फिर कई बंदों के हो जाते हैं नुकसान। इसी प्रकार मेरे पास कई सब्सक्राइबर आते हैं जो अनजाने में अपना नुकसान कर लेते हैं, क्योंकि वीडियो प्रॉपर तरीके से देखते नहीं है, फिर बाद में परेशान हो जाते हैं। अब देखिए इसका कैथोड यहाँ, इसका एनोड यहाँ, तो यहाँ पे आएगी माइनस यानी नेगेटिव। ये सब चीज़ें इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों ताकि हमें ये पता चल जाए कि हमारा कोई कंपोनेंट वीक तो नहीं है। इसके बाद लगने से हमारा होम थिएटर ठीक हो भी सकता है और नहीं भी। ये देखिए यहाँ माइनस, ये देखिए दोस्तों 4 कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये माइनस माइनस, ये प्लस, और बीच में लगी है दोस्तों यहाँ कॉइल जो इन दोनों कैपेसिटर्स को मिला रही है। ठीक है, या तो इस वाले कैपेसिटर पर लगाइए या इस वाले पे लगाइए, एक ही बात है दोस्तों। या तो इस साइड लगा सकते हैं या इस साइड लगा सकते हैं, और एक यहाँ और एक यहाँ, यानी नेगेटिव वाले यहाँ और पॉजिटिव वाले यहाँ। तो इस प्रकार ये पॉजिटिव पॉइंट यहाँ है तो मैं यहाँ लगा रहा हूँ दोस्तों, यहीं लगा देते हैं। चलो पहले ये प्लस और ये माइनस। इसी प्रकार दोस्तों ये वाला कैपेसिटर, ये प्लस और यहाँ माइनस। अब देख लीजिए दोस्तों, बड़े ध्यान से देखेंगे, देखिए अब देख लीजिए, समझ लीजिए ज़रा। कैथोड यहाँ, माइनस वाला पॉइंट यहाँ, ठीक है, इस प्रकार यहाँ, और एक डायोड यहाँ, यानी पॉजिटिव यहाँ आ रही है, नेगेटिव यहाँ आ रही है। जब यहाँ नेगेटिव आएगी तो दोस्तों देखिए ये प्रिंट जाके इस नेगेटिव से ही मिल गया, ठीक है, ये माइनस हो गया। और क्योंकि इन दोनों का ये डायोड में ये क्या है, एक तरह से एसएमपीएस 12 की सप्लाई बना रहा है। 0 मतलब दोस्तों कॉमन वाला पॉइंट, कॉमन पे एक कैपेसिटर का एक प्लस और एक माइनस दोनों मिल गए तो ये कॉमन वाला पॉइंट होगा। यही हमारा सिस्टम का मेन ग्राउंड पॉइंट हो जाता है, ये प्लस, ये माइनस, ये ग्राउंड। ठीक है दोस्तों, अब हम अपना स्पीकर दोबारा टेस्ट करेंगे सप्लाई ऑन करके। सेट ऑन करता हूँ दोस्तों, सेट ऑन किया। वोल्टेज नापते हैं दोस्तों, क्या कंडीशन है, ये कॉमन वाला पॉइंट यहाँ, तो साथियों यानी हमारा ये डायोड और ये कैपेसिटर दोनों तीनों चारों कंपोनेंट ठीक है, यानी फॉल्ट अब यहाँ आ गया, प्राइमरी सेक्शन में आ गया दोस्तों फॉल्ट। अब इसको भी देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले इन सारी चीज़ों को हम हटा रहे हैं, जिस प्रकार से लगाया था उसी प्रकार से हटा देंगे दोस्तों। पावर को करेंगे ऑफ कर दिया मैंने पहले ही, क्योंकि बातों बातों में आपको बताता जाता हूँ, हाथ चलते जाते हैं दोस्तों हमारे। जब आप किसी काम को करते रहते हैं ना दोस्तों कंटिन्यू, तो आपको सारे स्टेप ऑटोमेटिकली आपकी मसल मेमोरी में आ जाते हैं। जो आपकी मेमोरी होती है ना दोस्तों, उससे भी ज़्यादा तेज़ काम करती है मसल मेमोरी। कई बार हम काम कर देते हैं, हम सोचते हैं, बाद में चेक करते हैं हमने किया या नहीं किया, तो ऑटोमेटिकली वो काम हम कर चुके होते हैं। मसल मेमोरी की यह पावर है दोस्तों। जो अपने फाइटर होते हैं, देखा ना उनका क्विक रिएक्शन टाइम कितना ज़्यादा होता है। इसको मैं हटा रहा हूँ दोस्तों थोड़ी देर के लिए। अब आपको समझाने के लिए दोस्तों क्या हो सकता है, देखिए इसके अंदर क्या हो सकता है। ये हमारे डायोड भी ठीक है, ये कैपेसिटर भी ठीक है,
और हमारा सिस्टम चल रहा है, तो आईसी वगैरह तो ऑलरेडी हमारे ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या हो सकता है दोस्तों, या तो हमारा एसएमपीएस में कुछ खराबी हो सकती है, जो कि हज़ारों सेटों में से एक में एसएमपीएस हमारा ख़राब निकलता है, या फिर हो सकता है दोस्तों हमारा ये मॉसफेट और इसके ट्रिगरिंग सिस्टम में ख़राबी हो। अब साथियों इसके अंदर क्या होता है कि ये मॉसफेट वगैरह बदलने से और इसको करने से क्या है, कई बार दिक्कत आती है हमें, ये प्रॉपर तरीके से मिल भी नहीं पाते और ये कामयाब हो नहीं रहे हैं आजकल, पता नहीं क्या बात है, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। तो उसके लिए दोस्तों हमने एक सिस्टम बनाया हुआ है, एक सप्लाई मॉड्यूल, ये ऐसा 524 का सप्लाई मॉड्यूल है, हम इसको लगाते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि 101% हमारा ये सिस्टम कामयाब हो जाएगा और इसके बाद हमारी आउटपुट बहुत ही अच्छी और प्रॉपर फुल साउंड में हमारा सेट चलेगा। तो साथियों इसके कनेक्शन मैं आपको समझा देता हूँ। वैसे मैंने इसके ऊपर दोस्तों कई वीडियो बनाई हुई हैं, आप चाहो तो उसको भी देख सकते हैं। तो मैं इसमें क्या बहुत ज़्यादा डिटेल में ना बता के सिर्फ आपको इसके कनेक्शन समझाऊंगा ताकि आप आसानी से समझ लें। सबसे पहले साथियों क्या करना है, आपने अपने मेन फ़िल्टर को करना है डिस्चार्ज। कैसे, ये चिमटी लेनी है, यहाँ लगाना है और यहाँ से देखिए, देख रहे हैं पटाखा सा बजा ना, इसको डिस्चार्ज कर लेंगे। अब क्या करना है आपने, सबसे पहले अपना ये मॉसफेट जो है ना, मॉसफेट बोलिए, ट्रांजिस्टर बोलिए, कुछ भी बोलिए, इसको आपने निकालना है यहाँ से। कैसे निकालेंगे, सोल्डरिंग आयरन की सहायता से और डिसोल्डरिंग पंप की सहायता से। अपना सोल्डरिंग आयरन लिया दोस्तों, इसमें दोस्तों 3 पिनें तो हैं इस मॉसफेट की और एक है इसकी अर्थिंग की। तो इस अर्थिंग की पिन को पहले बाद में करेंगे, पहले इन तीनों पिनों को हम बाहर कर लेते हैं। आप चाहो तो दोस्तों इसका मॉसफेट वगैरह भी मार्केट से पता करके ला सकते हैं। फिर भी मैं आपको इसका एक बार नंबर बता देता हूँ दोस्तों। इसका नंबर क्या है, इसका नंबर है दोस्तों 4N65, ये इसका नंबर है। आप चाहो तो मार्केट से इसे भी ला सकते हो, नहीं तो ये सप्लाई तो हम लगा ही रहे हैं दोस्तों, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये निकाल दिया मॉसफेट और उसके बाद दोस्तों ये निकालना है हमें इसका ऑटो कपलर। ऑप्टिकल कपलर होता है दोस्तों, इसके अंदर अंदर ही अंदर लाइट काम करती है इसके अंदर। ये भी एक तरह का एलईडी ही है दोस्तों, जो कि कवर किया हुआ होता है ताकि इसकी लाइट बाहर ना आए और उसी लाइट से हमारा ये सेंस करता है कि हमें प्राइमरी और सेकेंडरी में बैलेंस बनाता है, हमें कितनी वोल्ट देनी है, ठीक है। देखिए दोस्तों इसको क्या है, मैंने निकाल दिया है किस जगह से, सेकेंडरी वाली साइड से, यहाँ से निकाल दिया। अब देखिए आपने क्या करना है, बहुत ही ध्यान से देखेंगे दोस्तों। सबसे पहले ये तारे हैं, एक प्लस एक माइनस, और ये है दोस्तों हमारी सप्लाई की तारें जो कि हमें सेकेंडरी में कनेक्ट करनी होती हैं। इसका एक तरीका ये होता है, लेकिन दोस्तों मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा ताकि हमें ये रेगुलेटर वगैरह का यूज़ ना करना पड़े। कई बार क्या होता है हमारा रेगुलेटर फेल हो जाता है और वोल्टेज चली जाती है हाई और हमारा सिस्टम ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इसका ये दोनों वायर कर दी कट, ठीक है, कट हो गई। एक पीली और एक नीली वायर है दोस्तों इसके अंदर, दोनों को सिरों को छीलेंगे, ट्विस्ट करनी है दोस्तों, तारें ट्विस्ट कर ली, बहुत अच्छी तरीके से ट्विस्ट करनी है। ये ले लिया और इस पर करेंगे सोल्डरिंग, इसके सिरों पर सोल्डरिंग जरूर करनी है। लगाने से पहले सोल्डरिंग जरूर करनी है दोस्तों, 100% सोल्डरिंग हो गई। अब देखिए इस ऑटो कपलर को भी आपने निकालना है बाहर, ठीक है। कहाँ से, ये ट्रांसफार्मर वाली साइड जहाँ है ना, ये इसकी सेकेंडरी साइड है, सेकेंडरी साइड से मैं निकाल रहा हूँ इसको। इसकी दोनों पिनों को करेंगे बाहर, दोनों पिनें बाहर आ गई दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इस ऑटो कपलर को बड़े ध्यान से देखेंगे आप, तो आपको इसके अंदर कुछ मार्किंग नज़र आएगी। जब आप इस ऑटो कपलर को देखेंगे यहाँ पे एक डॉट बना हुआ है, डॉट, और ये है प्लेन, ठीक है। जो डॉट वाला हिस्सा है उस पर हम पीली तार लगा रहे हैं, आप भी कोई सी भी तार लगा सकते हैं, सिर्फ मैं आपको जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूँ दोस्तों। पहले पीली तार लगाई डॉट वाले पॉइंट पर, और इस तार को देखेंगे खींच के हमारी टूट तो नहीं रही, नहीं, और ये प्लेन वाले पॉइंट पर लगा दी नीली वाली तार, ठीक है। ये हो गया काम। अब देखिए दोस्तों इस ऑटो कपलर के अंदर जहाँ डॉट वाला पॉइंट है अपना, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ ये वाला पॉइंट डॉट वाला, इस पर डॉट बनी है। ये आप ऐसे कर सकते हैं, नहीं पता चले तो जैसे ऑटो कपलर ऐसे लगा हुआ है ना, तो ये वाली तार इसके साथ और वाली तार इसके साथ। अभी डॉट वाली पॉइंट लगी है यहाँ, तो इसके अंदर ये वायर में यहाँ लगा दी, इसके अंदर पीसीबी के अंदर से लगा रहा हूँ। छेद खुला नहीं है, छेद नहीं खुला,
छेद खोल लेते हैं दोस्तों इसका पहले। अब साथियों लगा देते हैं इसकी वायर्स। पीला वाला डॉट वाला पॉइंट है, तो पीला वाला डॉट वाला ये है, इस पॉइंट के अंदर लगा देते हैं दोस्तों। आप चाहो तो पीछे से भी लगा सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ से लगा रहा हूँ ताकि प्रॉपर तरीके से हमें समझ में आ जाए। थोड़ा सा वायर को मोड़ दिया मैंने। और दोस्तों ये इंश्योर कर लेंगे कि इसके अंदर बीच में आपस में कोई शॉर्टिंग वगैरह ना हो गई हो, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, नहीं तो आपकी सप्लाई में फॉल्ट आ सकता है। ये हो गया दोस्तों। और ये दोस्तों है माइनस वाला पॉइंट। माइनस वाला पॉइंट जो है, जो जाएगा आपका मेन फिल्टर जो है ना, इसके ग्राउंड वाले पॉइंट पर, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर जाएगा। तो इसको लगा देता हूँ यहाँ ग्राउंड पे। और दोस्तों ये सोल्डरिंग बहुत ही बेहतरीन करनी है आपने, ताकि आपकी तारें खिंचे ना। और ये दोस्तों प्लस वाला पॉइंट, ये प्लस वाला पॉइंट कहाँ जाएगा, ये जाएगा आपका जो मॉसफेट लगाना है इसकी सेंटर वाली पिन पे। तो आप यहाँ भी लगा सकते हैं और पीछे से भी दे सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल पीछे वाले पॉइंट से दे रहा हूँ ताकि हमें कोई, ये देखिए पीछे वाले पॉइंट से दे दिया, बीच वाली पिन में आ गया यहाँ। और इस वायर को मोड़ेंगे, छोटा कर देंगे इस वायर को, कहने का मतलब ये है। और यहाँ कर देंगे सोल्डरिंग। इस प्रकार ये हो गया दोस्तों। और ये माइनस वाला पॉइंट जो है यहाँ लगा हुआ है, आप चाहो तो यहाँ से भी लगा सकते हैं पीछे से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अब समझ लीजिए क्या क्या कनेक्शन किए हैं मैंने। मैं आपको ऊपर से भी कनेक्शन करके दिखा देता हूँ दोस्तों। जैसे कि मेरे पास एक दूसरी सप्लाई है, टेस्टिंग के लिए मैं रखता हूँ। देखिए दोस्तों ये है ना, अब ये आपने क्या करना है, अब ये तो मैंने ऐसे लगा दिया, कनेक्शन आप समझ लेंगे। पीला वाला पॉइंट लगा दिया यहाँ, और नीला वाला पॉइंट लगा दिया यहाँ। ब्लैक वाला यहाँ दिख ही रहा है आपको, और लाल वाला हो गया यहाँ सेंटर में, ठीक है। अब दोस्तों इसके ऊपर लगाते हैं हम थोड़ी सी हीट सिंक लगाते हैं ताकि टेस्ट कर सकें हम। तो मैं यही अपनी ये टेस्टिंग वाली सप्लाई इसको ही खोल लेता हूँ और इसके ऊपर लगा दी है हीट सिंक। सबसे पहले दोस्तों ये सेफ्टी लगा देते हैं इसके अंदर ना, ताकि हमारी कोई टचिंग वगैरह किसी चीज़ के साथ हो ना, ठीक है दोस्तों। ये जो प्लेट है ना, कई बार ये सप्लाई के साथ आती नहीं है, तो आपने क्या करना है, कोई प्लास्टिक का टुकड़ा इसके पीछे फंसा देना ताकि ये किसी से टचिंग वचिंग ना हो, ठीक है ना, सिर्फ इसलिए। अब देखिए दोस्तों, अब हम करने वाले हैं इसको टेस्ट। सबसे पहले अपना स्पीकर लगाया, स्पीकर आउटपुट, ये दोस्तों इनपुट है हमारी, ये इनपुट हो गई दोनों इनपुट। और ये पावर कर देता हूँ ऑन। लेकिन दोस्तों अभी पावर ऑन नहीं करनी है आपने। अब एक मेन सेफ्टी पॉइंट बताने वाला हूँ, बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले आपने क्या करना है, इस कॉइल को दोस्तों, ये जो कॉइलें लगी है ना, तो इनको करना है बाहर। बाहर क्यों करना है जी? बाहर इसलिए करना है, कई बार क्या होता है हमारे कोई कनेक्शन गड़बड़ हो जाए, दिक्कत हो जाए, तो हमारी जो है ना सप्लाई ज़्यादा पहुंच सकती है यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि कुछ लोग स्किप कर देते हैं और बस हो गया जी काम, चलो हो गया फटाफट, ये करते हैं। लेकिन इसलिए मैं थोड़ा वीडियो में आपको सावधानी बता रहा हूँ। ये बीच वाली कॉइल हो सकती है, या आपके यहाँ जंपर लगा हुआ हो सकता है, तो आपने इसको करना है बाहर। ये देखिए यहाँ से किया, और ये यहाँ से, ये प्लस और माइनस वाली सप्लाई जो जा रही है ना अपनी 13 वोल्ट जो बता रही थी, वो है ये दोस्तों। इसको मैं कर रहा हूँ बाहर। दोस्तों जब बताना ही है तो पूरा तरीका बताओ ना, ताकि आपका कोई नुकसान ना हो। वैसे 90% तो ठीक ही चलती है, लेकिन फिर भी हमें बताना ज़रूरी है। ये पहली कॉइल निकाल ली दोस्तों, और ये दूसरी कॉइल चिपकाई हुई है दोस्तों। ये ना कोई ग्लू वगैरह डाल के चिपका देती है कंपनी, ठीक है। दोनों कॉइल बाहर। अब देखिए, अब मैं सेट को करता हूँ ऑन। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या है, 13 वोल्ट के आसपास होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मल्टीमीटर को रखेंगे 20 वोल्ट डीसी की रेंज में। सेट को किया ऑन, और देखिए यहाँ पॉइंट पे ये है हमारा कॉमन वाला पॉइंट, और ये है प्लस वाला पॉइंट, ठीक है। यहाँ कितनी आ रही है दोस्तों, 13.7, देख रहे हैं दोस्तों, एकदम एक्यूरेट। और वैसे यहाँ कितनी है, यहाँ पे है दोस्तों -13.7, यानी हमारी सप्लाई ठीक हो गई। अब ये दोस्तों कॉइल मैं ऊपर से ही लगा के टेस्ट कराऊंगा, आपको बाद में फिट कर दूंगा ताकि वीडियो की लेंथ लंबी ना हो। तो ऊपर से इस कॉइल को लगा देते हैं इसी के साथ। सबसे पहले सेट को किया ऑफ,
कैपेसिटर चार्ज हो गया दोस्तों इतनी देर में, सप्लाई बता रहा है। ठीक है, अब करता हूँ दोस्तों मैं इसको ऑन कर दिया। ऑडियो आ चुकी है अपनी। इसको दोस्तों बोलते हैं ऑडियो। इस प्रकार से हम ऑडियो टेस्ट करते हैं, देख रहे हैं। अब सेट को किया मैंने ऑन। हमारी फुल साउंड पे अब ऑडियो नहीं बैठ रही है, तो इसका मतलब हमारी सेट की सप्लाई जो है इस मॉड्यूल से हो चुकी है रिपेयर। अब इस मॉड्यूल को परमानेंट तरीके से फिट करना बताऊंगा। वीडियो को अभी छोड़ के जाइएगा नहीं, कुछ पॉइंट और है वो भी समझाऊंगा। साथ ही दोनों कॉइल मैंने हटा दिए, अब मैं इनको लगाता हूँ। दोस्तों इसका लगाने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। कई बार क्या होता है, हमें लगाने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है। देखिए आपने क्या है, जैसे ये यहाँ हमने सोल्डर कर दी तो हमारी ये पिनें ऐसी हो गई, तो अब हम क्या करेंगे, अंदाजे से ऐसे सीधा करके और इसके अंदर लगाने की कोशिश करते हैं, तो कई बार पिनें नहीं बैठती। तो आपने करना क्या दोस्तों, सबसे पहले जो कॉइल जिस पॉइंट में लगानी है ना, उस कॉइल को लेना है और उल्टी साइड से पहले इसको इसके अंदर एडजस्ट करके देखना है जा रही है नहीं जा रही है। इससे क्या होगा, हमारी पिनों की जो दूरी है ना वो हम एडजस्ट कर सकते हैं यहीं से। एक बार में हमारी कॉइल लगेगी। ये वहाँ की कॉइल है तो वहाँ लगा दी, और ये यहाँ लगानी है तो इसको यहाँ लगा के हम यहीं से देख लेंगे। और देखिए ये देखिए लगने में दिक्कत हो रही है ना, तो हम थोड़ा सा इसको सेट करेंगे और इसकी पिनों की दूरी सेट हो जाएगी इस प्रकार से। अब हम थोड़ी सी ये गमिंग साफ़ कर लेता हूँ दोस्तों, क्योंकि इससे हमें क्या उसके जो छेद हैं वो देखने में दिक्कत हो रही है। थोड़ी गमिंग साफ़ करके, वैसे दोस्तों ये पॉइंट मैं स्किप भी कर सकता, लेकिन क्या है मैं प्रॉपर तरीके से आपको समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ताकि आप अच्छी तरह जान लें। अब हमें छेद दिखने लगे हैं दोस्तों इसके, कम से कम जब हम लगाएं तो छेद तो दिखाई दे हमें। ये कॉइल ली दोस्तों, ये मैंने माइनस वाले पॉइंट के हिसाब से एडजस्ट की थी, तो ये माइनस वाले पॉइंट में लगाऊंगा। देखिए दोस्तों लग गई ना एकदम आसानी से। और ये प्लस वाले पॉइंट के हिसाब से एडजस्ट की थी, तो ये प्लस वाले पॉइंट में लगाऊंगा और ये दोस्तों लग गई। और कर देंगे इसके अंदर हम सावधानी के साथ जल्दी से सोल्डरिंग। सोल्डरिंग को देख लेंगे दोस्तों, दोबारा से एक बार टेस्ट जरूर कर लेना आपने। सोल्डरिंग हो चुकी है दोस्तों। अगर आपको कॉइल लगाने में दिक्कत आ रही हो ना, तो एक वायर का टुकड़ा लेके यहाँ से यहाँ जंप करा देंगे, यहाँ से यहाँ सोल्डरिंग कर देंगे, तब भी आपका काम हो जाएगा। ये हो गया दोस्तों। अभी हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा साइड करते हैं। अब देखिए अब लगाना है हमें ये बोर्ड। अब बोर्ड कहाँ लगाएंगे दोस्तों, इसका ध्यान रखना है। जैसे कि ये हीट सिंक जो हमारी लगी हुई है ना, इसके ऊपर ही हम इसको लगा सकते हैं। कैसे लगाएंगे ध्यान देंगे ज़रा। सबसे पहले ये पुराना मॉसफेट इसमें से निकाल लेंगे दोस्तों। पुराना मॉसफेट निकाला, हटाया और एक बार लगा के इसको ट्राई करेंगे इसके साथ। ये जो टेस्टिंग के लिए हीट सिंक लगाई थी, ये मैं खोल रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि दोस्तों कई बार जो है ना काम करने से ज़्यादा जो है ना इसकी फिटिंग बनाने में टाइम ज़्यादा लग जाता है, तो हमें उस चीज़ का बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है। अब देखिए यहाँ जो है ना इस प्रकार से हम इसको लगा सकते हैं ऐसे। लेकिन दोस्तों क्या हो रहा है इसमें, ये हमारे किनारे जो है ना हमें डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो ये किनारे हमें काटने होंगे। कैसे काटेंगे हम, कोई कटर ले लेंगे और ऐसे इसको कर दिया कट, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आपके पास अगर औजार बढ़िया होंगे ना, टूल्स अगर आपके अच्छे होते हैं, तो आपको काम करने में बहुत मदद मिलती है। ये कट गया और ये यहाँ लगाया इस प्रकार से, और इसको कर देंगे टाइट इसी के पेज के साथ। ये जो दोस्तों कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिनको जान लेना ज़रूरी होता है, ताकि आपको आगे फ्यूचर में कोई काम करने में समस्या ना हो। जब तक आप सीखते रहेंगे दोस्तों, आपका ज्ञान बढ़ता रहेगा। देखिए दोस्तों इस प्रकार ये यहाँ लग गया, सिंक हमारी लग चुकी है यहाँ। इसी प्रकार से लगा देंगे दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इस प्लास्टिक की शीट का लगाने का कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ हमें। देखिए ध्यान से देखिए, ये हमारे एसी पावर का
पॉइंट यहीं आ रहा है तो ये टच हो सकता था इससे। अब ये शीट लगाने से क्या हमारा पॉइंट भी सेफ रहेगा। आप चाहो तो दोस्तों थोड़ा बहुत इसको दाएं बाएं कर सकते हैं, जैसे कि ये हम इसको थोड़ा सा घुमा के लेफ़्ट राइट साइड में हल्का फुल्का कर सकते हैं दोस्तों। ये हल्का सा इस साइड कर दिया हमने, ठीक है, ऐसे हो गया। इस प्रकार ये हमारा लग गया। और इसकी कर देंगे दोस्तों अब यहाँ पे सोल्डरिंग हमारी पिन की, ताकि हमारी हीट सिंक इसके साथ एडजस्ट हो जाए दोस्तों, इसके साथ फिक्स हो जाए। थोड़ा दबा लेंगे अंदर उंगली की सहायता से और पिन को प्रॉपर तरीके से सेट कर दिया। अब ये लग गई दोस्तों हमारी बोर्ड। अब साथियों क्या करना है, जैसा कि कस्टमर ने बताया है कि ये वैन में चलता है। अब वैन में चलता है तो दोस्तों क्या होता होगा, आप खुद जान सकते हैं, वैन पूरी दिन गड्ढों में चलती फिरती घूमती रहती है। तो हमें क्या करना है, इस बोर्ड को ग्लू से चिपका देना है, फिक्स कर देना है। और बेस की वजह से भी ये हिलता है तो अंदर वाइब्रेशन होती है, उसकी वजह से क्या हमारा कंपोनेंट बोर्ड वगैरह हिल सकता है। तो हमें थोड़ी सी पे ग्लू लगा देनी है ताकि हमारा बोर्ड वाइब्रेट बिल्कुल भी ना करे। यही कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं दोस्तों जो आपको परफेक्ट बनाते हैं। थोड़ा सा ग्लू ले लेता हूँ दोस्तों, आप देखेंगे शोल्डर ना लगा हो बस आपके आयरन पे, शोल्डर मिक्स होकर ना चला जाए ग्लू के साथ, बस बाकी सब ठीक है। अभी 5-10 मिनट में हमारा सूख जाएगा, फिर मैं इसको प्ले करके दिखाऊंगा आपको। देख रहे हैं ग्लू किस प्रकार से अंदर चलेगी इसके। अब साथियों देखिए हमारा ये बोर्ड एकदम फिक्स हो चुका है। अब क्या करते हैं, सबसे पहले इसको इसके अंदर कर देते हैं परमानेंटली फिट। ये है आप साउड ये। अब देखिए इसको लगाने के लिए दोस्तों क्या करेंगे, अगर ये आपका डायरेक्ट नहीं आता, ऐसे नहीं आता, वैसे तो ये आ गया, नहीं तो आप इस प्रकार से इसको अंदर कर सकते हैं। देख रहे हैं ना, इस प्रकार से इसको अंदर करेंगे और ये सेट हो जाएगा। ये गया देखिए अंदर, ठीक है। अब इसके मैं पेच लगा देता हूँ बाकी के, फिर मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। साथियों इसके सारे पेच लग गए हैं, अब मैं ये आपको ऑन करके दिखाता हूँ। सबसे पहले अपना स्पीकर लगाऊंगा इसके अंदर, ये ऑडियो आउटपुट, ये ऑडियो इनपुट। अब मैं कर देता हूँ इसको ऑन। अब देखिए दोस्तों ये बेस बंद है, अब बेस खोलूंगा तो बंद नहीं होगा। तो साथियों इस प्रकार हमने F&D के होम थिएटर में जैसे ही हम बेस खोलते थे या वॉल्यूम खोलते थे तो हमारा सेट बंद होने लगता था, ऐसा लगता था इसका दम घुट रहा है। तो इस प्रकार हमने इसको रिपेयर कर लिया। तो साथियों इस प्रकार की अनेकों वीडियो मेरे चैनल पर है, आप उनको भी जाकर देख सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इस वीडियो में सीखने के लिए कुछ मिला है तो इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है। तो मिलते हैं इसी प्रकार की और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।